हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे, आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फोन में सेटिंग को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फोन में साउंड पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फोन में, यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन। तो आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फोन में, यहाँ से आप कोई भी रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार अपने फोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करेंगे। जो भी रखना है आप अपने हिसाब से यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। तो अगर फ्रेंड आपको हमें वीडियो अच्छी लगी हो गाइस, तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय, टेक केयर।